अब के जयपुर का सिस्टम वो बसंत का सिस्टम चल रहा है एयरपोर्ट पर बहुत जमीन थी। हाँ 2014 की बात इस टाइम में तो बूम था। जो आपकी साइड का है ना पूरे लोग इधर बोरा बोरा करते हैं जमीन खूब दी 15,000 16,000 बीघा की। और वो मैं आज पड़ी है ये जब किया वो एक बार जो कमाली है ना उस टाइम में वो कमाली है जिस टाइम पे आया ना तो पानी होगा 20-20 फुहारा डालना जो है 20-20 फुहारा डालना जो अपनी जेल में पानी यार मटर होता है ये देख लो 5 साल मेरा आप उसके सामने लगाया ना पीपी को क्या बोलते हैं उसको पीपा थोड़ी लग रहा है इसको बोल ना कोई एक दो दिन लगवा लीजिए हाँ लगवा लीजिए हम कहेंगे ना हम ऐसे कुछ चला हाँ मनीष ने बोल दीजिए वो लगवा जाएगा कोई दिक्कत ही बनाओ कशिश कराओ नहीं आगे कशिश कराओ